हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनबॉक्सिंग पाकिस्तान। दिस इज़ मी असमतुल्ला। होप कि आप सब ठीक ठाक होंगे। आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुआ हूँ एक और अनबॉक्सिंग वीडियो के साथ। आज की इस वीडियो में हम टेक्नो स्पार्क 30 की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। टेक्नो स्पार्क 30 की बॉक्स आपको कुछ इस तरह से देखने को मिल जाती है। बॉक्स से ही पता चल जाता है कि ये डिवाइस एक यूनिक बिल्ट इन डिज़ाइन के साथ लॉन्च हुआ है। सबसे पहले प्राइस टैग को देखते हैं। 40,000 रुपये के प्राइस टैग के अंदर ये डिवाइस लॉन्च हुआ है। ये इसकी ऑफिशियल प्राइस टैग है। ऑफलाइन मार्केट से आप डिस्काउंट में भी इस डिवाइस को बाय कर सकते हैं। इसके अलावा रैम एंड स्टोरेज की बात करें तो 8 GB की रैम एंड 128 GB की इंटरनल स्टोरेज के साथ ये डिवाइस लॉन्च हुआ है। एक नज़र बॉक्स पर डाल लेते हैं। बॉक्स के फ्रंट साइड पर आपको टेक्नो, बम्बल और ट्रांसफॉर्मर्स की ब्रांडिंग भी देखने को मिल जाती है। इसी तरह बॉटम वाली साइड पर इस डिवाइस के रैम, स्टोरेज एंड कलर को मेंशन किया गया है। इसके अलावा जब आप लेफ्ट साइड पर आते हैं तो यहाँ पर इंफ्रारेड रिमोट कंट्रोल, सोनी कैमरा 64 मेगापिक्सल, रियर कैमरा, 800 निट्स की ब्राइटनेस को मेंशन किया गया है। और जब बैक साइड पर आते हैं तो यहाँ पर डुअल सिमेट्रिकल स्पीकर, IP64 की रेटिंग, 13 मेगापिक्सल की सेल्फी कैमरा और इसी तरह हार्डवेयर की और इसकी चिपसेट को मीडियाटेक हेलो G91 को मेंशन किया गया है। ये इसके मोटे मोटे स्पेसिफिकेशन है जो इस डिवाइस की बॉक्स पर मेंशन है। सबसे पहले अनबॉक्सिंग करते हैं, बॉक्स कंटेंट को चेक करते हैं और फिर उसके बाद डिवाइस की बिल्ड स्पेसिफिकेशन पर बात करते हैं। तो सबसे पहले मैं इसकी अनबॉक्सिंग करता हूँ। जब तक मैं बॉक्स की रेपर को उतार रहता हूँ तब तक आप अनबॉक्सिंग पाकिस्तान को सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह की अनबॉक्सिंग, कंपैरिजन और रिव्यू की वीडियोस आपको टाइम पर मिलते रहे। रेपर उतर चुकी है इस डिवाइस की, तो आप कुछ इस तरह से साइड से आप इसको ओपन कर सकते हैं। तो मैं इसको ओपन करता हूँ और जब यहाँ आते हैं तो कुछ इस तरह की आपको यहाँ पर बॉक्स देखने को मिल जाती है। अच्छा, बॉक्स के अंदर सबसे टॉप पर आपको मिल जाता है ये वाली सेक्शन। देखते हैं कि इसके अंदर क्या क्या एसेसरीज रखी गई है। तो यहाँ पर हमें एक वारंटी कार्ड देखने को मिल जाती है। 13 महीने की वारंटी के साथ आया हुआ है डिवाइस। और इसके अलावा एक सिलिकॉन केस, एक नॉर्मल सा सिलिकॉन केस, थोड़ा सा सॉफ्ट है बट हार्ड भी है। हो सकता है कि आपके डिवाइस पर स्क्रैचेस डाल दे। इसके अलावा बॉक्स के अंदर हमें मिल जाता है हमारा डिवाइस। बाकी एक 18 वाट की एडाप्टर देखने को मिल जाती है। ये बुरी बात है, एटलीस्ट 33-25 वाट की एडाप्टर देना चाहिए था। इसके अलावा एक सिम इजेक्शन टूल है कंटेंट बॉक्स के अंदर। और एंड में एक USB केबल टाइप A टू टाइप C वाली देखने को मिल जाती है। ये थी बॉक्स की कंटेंट। चलते हैं अपनी डिवाइस की तरफ। डिवाइस को मेरे पर में से रिमूव करता हूँ। तो आउट ऑफ द बॉक्स टेक्नो स्पार्क 30 कुछ इस तरह की बिल्ट इन डिज़ाइन के साथ आपको देखने को मिल जाती है। बैक साइड पर आप देख सकते हैं डिज़ाइन की अगर बात करें तो काफ़ी प्रीमियम सा डिज़ाइन लेकर आया है ये डिवाइस और एक यूनिक स्टाइल के साथ आया हुआ है। कैमरा मॉड्यूल मून नुमा है। मेन सेंसर 64 मेगापिक्सल की है। यहाँ पर आपको फ्लैश लाइट भी देखने को मिल जाती है। इसके अलावा प्लास्टिक फ्रेम के साथ आया हुआ है। और बैक साइड पर फिल तो गिलास की होती है, अलबत्ता बैक साइड पर ना आपको प्लास्टिक देखने को मिल जाती है और न गिलास। डिफरेंट सा डिज़ाइन, डिफरेंट सा लुक के साथ आया हुआ है। वेट भी ज़्यादा इसकी नहीं है, लाइट वेट डिवाइस है और काफ़ी प्रीमियम लुक एंड डिज़ाइन के साथ ये डिवाइस लॉन्च हुआ है। फ़ोन की राइट साइड पर आपको पावर ऑन ऑफ की देखने को मिल जाती है। इस तरह वॉल्यूम अप एंड डाउन की देखने को मिल जाती है। ऊपर वाली साइड पर सेकेंडरी स्पीकर है, लेफ्ट साइड पर सिम ट्रे है, बॉटम वाली साइड तरफ चार्जिंग पोर्ट, हेडफोन जैक, प्राइमरी नॉइस कैंसलेशन माइक एंड प्राइमरी स्पीकर देखने को मिल जाती है। ये थी इस डिवाइस की बिल्ट एंड डिज़ाइन। डिवाइस को मैं ऑन कर लेता हूँ। सेटअप के बाद आपसे मिलते हैं, फिर उसके बाद इसके डिस्प्ले वगैरह पर बात करते हैं। अच्छा, तो फ़ोन की सेटअप कंप्लीट हो चुका है। अब सबसे पहले डिस्प्ले की बात करते हैं। तो एक IPS एच टाइप की डिस्प्ले के साथ ये डिवाइस लॉन्च हुआ है। 90 हर्ट्ज़ की रिफ्रेश रेट सपोर्ट करता है। डिस्प्ले की साइज़ की बात करें तो 6.78 इंचज़ डिस्प्ले की साइज़ है और ये एक फुल HD प्लस डिस्प्ले है। ब्राइटनेस की अगर बात करें तो 700 टू 800 पिक्नेट्स इसकी ब्राइटनेस है। इंडोर आउटडोर इसकी विजिबिलिटी काफ़ी बढ़िया है। अगेंस्ट द सनलाइट भी आप विदाउट एनी इश्यू के इस डिवाइस को यूज़ कर सकते हैं। टच परफॉर्मेंस की बात करें तो काफ़ी स्मूथली आप इसको यूज़ कर सकते हैं। कोई इशू, कोई दिक्कत आपको फील नहीं होगा। इसके अलावा सेल्फी कैमरे की बात करें तो 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है। और बैक कैमरे की बात करें तो मेन सेंसर 64 मेगापिक्सल की है। OIS यहाँ पर मेंशन्ड नहीं है, तो वीडियो और फोटो बनाते वक्त आपको थोड़ा ध्यान रखना पड़ता है। इसके अलावा 5000 mAh की बैटरी के साथ आया हुआ है। और बात करें इसकी एडाप्टर की
तो सिर्फ 18 वाट की अडाप्टर है, चार्जिंग में आपको थोड़ा बहुत इश्यू होगा, थोड़ा लेट से ये आपके डिवाइस को चार्ज करेगा। इसके अलावा इंटरनल्स की बात करें तो आउट ऑफ द बॉक्स ये डिवाइस एंड्रॉयड 14 के साथ आया हुआ है, बेस्ड ऑन HIOS 14। इसके अलावा सॉफ्टवेयर अपडेट, सिक्योरिटी अपडेट की इंफॉर्मेशन मुझे नहीं मिला, हो सकता है कि 1 साल के अंदर आपको सॉफ्टवेयर अपडेट भी मिल जाए। तो ये थी टेक्नो स्पार्क 30 की अनबॉक्सिंग। होप की वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो। अपने राय से हमें इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में आगाह करें और इसी तरह की अनबॉक्सिंग, कंपैरिजन एंड रिव्यू वीडियोस वॉच करने के लिए अनबॉक्सिंग पाकिस्तान को लाजमी सब्सक्राइब करें। इसके अलावा अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाजमी लाइक करें ताकि मैं मोटिवेट हो जाऊँ और इसी तरह की अनबॉक्सिंग एंड कंपैरिजन एंड रिव्यू वीडियोस आप लोगों के लिए बनाते रहूँ।